Hello guys, you all are watching Siva Learning. You all can also visit us on www.sivalearning.in for the more information. So this is the video about the A to Z analysis of West Bengal NEET 2019. NEET 2019 ke liye West Bengal ke government se leke private college tak, general category se leke ST tak, increasement of the seat, number of college added this year, what are the category cutoff, what are the fee structure in private college, and what are the dates for the registrations and document verification, documents requirement, official website of the private college, what are the fee structure of each private college, what is 35% seat in the private college. Okay, so these all the analysis we will do in this video. So please watch the video till last. I am sure you will get all the genuine information for the West Bengal. Okay, so let's start from the basic government college. If you are looking for the government college for 2019, for the your category, the cutoff will go around 480 or 488 plus. Last year there are many government colleges which have the cutoff of 465, and many students got the college in your category having the marks of 465. Okay, so your category, if you have the marks of 488, then be sure you will get college in round 2 or mop up. OBC BA 478, it can go 465 also as the analysis from the 18, but for the 19 it will increase, I'm sure. But I can also say that number of seats is also increased. Okay, OBC B is 444, ST is 349 and ST is 183. So agar aapke paas 470 marks hai, then also you have chance to get government seat in the government college. Okay, so but you have chance only in the mop up round. So as my opinion, you should book one private college in the round 1 and you can wait till the mop up round or ST round for the government college. Okay, in your state, new government college which added this year is Diamond Harbor having the seats 100 and Cooch Behar having the seats 100, Rampurhat government college having the seats 100 and Raigarh government medical college having the seats 100. And I will do the analysis of all the government college which exist earlier, what are the number of seats and what is the category cutoff of each college in this page. Okay, but I will tell later. Other things are, if you are looking for the private college, the private college last year we have only 3 colleges, that is KPC, IQ City and Jagannath, but this year one new college added with the MCI approval, SRIMS, and these 2 colleges established earlier, but they got MCI approval this year having the seats 100 and SRIMS having the seats 150. Okay, so let's see what are the cutoff for the 85% quota, what is fees and what is 35% seat in the private college with the government seat. Okay, so if you are looking for the your category, the cutoff will be 468. अगर आपके मार्क्स 468 या 465, 460 हैं, तो आपको प्राइवेट कॉलेज में गवर्नमेंट सीट मिलेगी जिनका फीस होगा 1.5 लाख टू 2.5 लाख और 2.8 लाख. अगर आप एससी कैटेगरी के हैं तो 340 अगर है तो एनएफ है, एसटी हैं तो 148 पे भी आपको गवर्नमेंट सीट प्राइवेट कॉलेज में मिल सकती है वेयर योर फीस इज वेरी लो. बट अगर किसी कॉलेज में 100 सीट है तो उस 100 सीट में केवल 35 सीट ही होगी जिनमें फीस कम लगेगा. सो आपको मार्क्स अपने अच्छे रखने हैं अगर आपको लो फीस में जाना है तो. अगर हम मैनेजमेंट की बात करें तो 425 रहेगी आपकी कट ऑफ, फीस जो है 6.25 लाख से 9.15 लाख पर एनम जाएगी, इट डिपेंड्स ऑन द कॉलेज. ये आपकी मैनेजमेंट सीट है. एनआरआई सीट की मैं नहीं बात कर रहा हूँ कि एनआरआई सीट का फीस बहुत ज्यादा है, 18 लाख, 19 लाख, 20 लाख पर एनम इन ईच कॉलेज. ओके, अगर हम डेट की बात करें तो अभी कोई फिक्स डेट नहीं आया है, बट आपको 18-19 जून से रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होगा.
So please be active with the official website. Still, there is no update for the UG Medical Counseling 19. Documents verifications, documents requirement, reservation criteria, these all things you should know. आपको ये सारी चीजें जाननी चाहिए, क्या क्या ले जाना है, क्या सर्टिफिकेट चाहिए, क्योंकि ये बहुत ही इम्पोर्टेंट पैरामीटर होता है एट द टाइम ऑफ एडमिशंस. ओके, चलिए तो हो गया. अगर हम गवर्नमेंट कॉलेज की बात करते हैं कि कितनी सीटें हैं, क्या कट ऑफ रहा है, तो अगर हम बंकूरा मेडिकल कॉलेज से स्टार्ट करते हैं, द सीट मैट्रिक्स इज टोटल 150, ऑल इंडिया कोटा 22, स्टेट कोटा 125 एंड सीपी डोनर इज 3. द कट ऑफ इज यूआर इज 480, ओबीसी बी 475, SC 340 एंड ST 200. एज आई डिड द एनालिसिस हियर, आई पुट द कट ऑफ इज 488. Because maybe this year the cutoff will increase, past as I am saying the number of seats are also increased. So 488 or 480, you can take the average. Okay. If you are looking for other college like Gurdwana Medical College, the 150 seat, you are 490, OBCV 485, SC 350, ST 180. Okay. And the seat matrix for the Calcutta National Medical College, the cutoff is little high, the 505, total number of seats is 200, OBCB 490, SC 375, ST 205. If you are looking for the College of Medicine Kalyani, the seat is 100 only, you are category 480. I can't read this all. Okay, main scroll karta ja raha hu, aap dekh sakte hain. Okay, and the College of Medicine Kolkata, you are 485, seat 100. ESI Joka, you are 475, seat is 100. Okay. And the PGMER Kolkata, you are 510, seat is 150. And Malda Medical College, 465, seat is 100. Medical College Kolkata, UR is 560, very high cutoff. The total seat is 250. And the Midnapore Medical College, is the cutoff is 470, seat 150. And Murshidabad Medical College 470, the seat is 100. And Niltran Sarkar MC, the UR 525, seat is 250. And now you have the NB Medical Darjeeling, UR 425, seat is 150. Arjigar MC College, the Arjigar MC College, UR 525, seat is total 200. And now it's over total 14, and the 4 colleges this year also added. Okay. Now, कुछ अगर आपको इम्पोर्टेंट डेटा चाहिए कि कौन से कॉलेज इस बार MCI अप्रूव्ड हैं और कौन से कॉलेज इस बार रहेंगे, तो आप www.mcciindia.org से चेक कर सकते हैं. ओके, अगर हम जो प्राइवेट कॉलेज की ऑफिशियल वेबसाइट्स की बात करें और स्टूडेंट्स एडमिट की बात करें, लास्ट ईयर कितने से कितने मार्क्स पे लास्ट ईयर में एडमिट हुए हैं, तो वो प्राइवेट कॉलेज का मैं आपको ऑफिशियल वेबसाइट के थ्रू बता रहा हूँ. ओके, दिस इज द ICARA इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंस, दिस इज द ऑफिशियल वेबसाइट. ओके, अगर हम स्टूडेंट्स की इनके बात करें तो 2016-17 में एडमिट हुए हैं, 18 में इनका अप्रूवल नहीं था. अगर हम स्टूडेंट्स की बात करें तो ये इनकी फीस है जो कि स्टेट रैंकिंग के थ्रू है, 2,35,000 है. जाहिर सी बात है इनके मार्क्स काफी अच्छे रहे हैं. ठीक है, ये जो बच्चे हैं जिनकी फीस इतना पे किया गया है, वो प्राइवेट कॉलेज में गवर्नमेंट सीट पे एडमिट हुए हैं. ठीक है, तो इस चीज को आपको ध्यान रखना है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे काफी डाउट में चले जाते हैं. उनके पास मार्क्स होता है 250 और 300, और वो फिर कहते हैं कि मेरा फीस कम क्यों नहीं लग रहा. ओके, तो उस चीज को आप ध्यान रखना है कि केवल 35% सीट जो होती है वही गवर्नमेंट के थ्रू दी जाती है इन प्राइवेट कॉलेज में, वेयर योर फीस विल बी वेरी लो. अदर आप देखते हैं तो फीस है 9.15 लाख. ओके, ये आपकी रैंकिंग है स्टूडेंट की, और टोटल इनके पास 100 सीट है, इसमें 99 उस समय लिए थे. ये आपका एक न्यू कॉलेज है, श्री रामकृष्ण इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंस सैनाका हॉस्पिटल, अभी इसकी अप्रूवल मिल गई है. फीस अभी इनका डिसाइड नहीं है, लेकिन ये मान के चलिए कि जो गवर्नमेंट सीट है इन प्राइवेट कॉलेज, द फीस विल बी 2.5 लाख नियर पर एनम, एंड
मैनेजमेंट कोटा की जो फीस रहेगी वो 6 से 9 लाख के बीच में रहेगी। ओके, अगर हम जगन्नाथ की बात करें तो ये लास्ट ईयर भी था और इस समय भी 150 सीट्स के साथ एमसीआई अप्रूवल के साथ रेडी है। ठीक है, अगर हम जगन्नाथ में फी स्ट्रक्चर की बात करें, देख लीजिए एनआरआई सीट का 1 करोड़ 20 लाख है, मैनेजमेंट का है आपका टोटल इट विल गो अराउंड 6.5 लाख, एंड द जो जो 35% सीट्स है उसका फीस काफी कम है, इट विल गो अराउंड 2.5 लाख। ये आपके हॉस्टल की फीस की डिटेल है, आप चेक कर सकते हैं, नॉर्मल ही है, कोई बहुत ज्यादा नहीं है। ओके, कुछ इनके पास बॉन्ड अमाउंट है, बॉन्ड अमाउंट थोड़ा सा ज्यादा है, मैनेजमेंट कोटा का तो बॉन्ड अमाउंट ये काफी लिखे हैं, तो इतना तो कोई पे नहीं कर पाएगा। जगन्नाथ में सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही है इनके बॉन्ड के, मे बी इनके बॉन्ड इस साल चेंज होंगे, लेकिन मैनेजमेंट कोटा का बॉन्ड काफी है, 50 लाख है, इसलिए लोगों को काफी प्रॉब्लम होती है। ओके, और जो गवर्नमेंट कोटा है उनका भी ये बॉन्ड रखे हैं 12 लाख के आसपास। सो बॉन्ड इज द मेन प्रॉब्लम फॉर द जगन्नाथ। अगर आप केपीसी की बात करते हैं तो केपीसी का भी जो सेम फीस है, सॉरी, और स्टूडेंट जो है इनके पास एडमिट हुए हैं आईक्यू सिटी में, ये 2018 के स्टूडेंट्स आप चेक कर सकते हैं, आईक्यू सिटी के ऑफिशियल वेबसाइट है। ठीक है, यहां से आप जाके सारे डिटेल्स चेक कर सकते हैं, क्या बॉन्ड है, कितना फीस है, ऑल द डिटेल्स यू कैन चेक फ्रॉम हियर। ठीक है, ये जो है स्टूडेंट्स इनके पास एडमिट हुए हैं आईक्यू सिटी में, इनकी रैंकिंग देख सकते हैं, आपकी स्टार्टिंग है 28,000 एंड इट इज गोइंग अराउंड 2 लाख, इट इज गोइंग अराउंड 6 लाख। ओके, 6,33,795, सो काफी लो मार्क्स पर भी हुआ है मैनेजमेंट और एनआरआई में, वो सब हुआ होगा क्योंकि यहाँ पे ये जो कैटेगरी वगैरह है वो मेंशन नहीं किए हैं। ओके, सो आईक्यू सिटी की जो ऑफिशियल वेबसाइट है आप सिंपली गूगल में सर्च कर लीजिए, आईक्यू सिटी ऑफिशियल वेबसाइट, आपको वहां से देखने को मिल जाएगा, और ये इनके डिटेल्स वगैरह हैं आईक्यू सिटी के। ये आपकी गौरी देवी का है जो कि 2019 के लिए इनके पास अप्रूवल है। ठीक है, तो 2016 में जो जो बच्चे एडमिट हुए हैं वो आप चेक कर सकते हैं, ये आपको बता दिया और ऑफिशियल वेबसाइट बता दिया, और ये बेसिक जो नॉर्मल एवरेज स्टूडेंट्स के लिए कट ऑफ ईटीसी है वो आप यहाँ पे शॉर्ट में देख सकते हैं। ओके, सो आई थिंक इस वीडियो में आपको सब कुछ बता दिया गया है, इसके बाद भी अगर किसी को डाउट आती है तो पहले वीडियो को पूरा देखिए फिर कॉल करिए, श्योर आपको बताई जाएगी डिटेल्स वगैरह। ओके, सो थैंक यू फॉर वॉचिंग, हैव नाइस डे, कीप एंजॉयिंग एंड कीप लाफिंग।